नमस्कार, मैं डॉक्टर वी.के. चक्रवर्ती। आजकल सर्दी, खांसी, नज़ला, जुकाम घर घर में, सर्दी का मौसम है, इसमें घर घर में छोटे हो बड़े हो सबको सर्दी, खांसी, जुकाम बना रहता है। तो आज मैं एक बहुत ही सरल, बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा बताने वाला हूँ। बिल्कुल फ्री का नुस्खा बताने वाला हूँ। आप इसे ज़रूर आजमाएं, क्योंकि मैं जो भी वीडियो बनाता हूँ बिल्कुल आजमाया हुआ सरल, क्योंकि मैं 26 वर्षों से प्रैक्टिस कर रहा हूँ, इसीलिए मैं जो भी नुस्खा बताता हूँ आजमाया हुआ नुस्खा, जिसे कामयाब नुस्खा बताता हूँ, वो आप लोग ध्यानपूर्वक सुनेंगे। सेंधा नमक की डली आती है, सेंधा नमक आप बाज़ार से क्या करें, सेंधा नमक की डली कम से कम 100-150 ग्राम की डली खरीद के लाए। उसे क्या करें, घर में रखें। सेंधा नमक की डली आती है, इतनी बड़ी डली 100-150 ग्राम का अंदाज का खरीद के लाए। उसे क्या करें, अगर घर में किसी को खांसी हो रही हो तो उसे चिमटा से पकड़कर आँच पे, यानी चूल्हे पे उसे तेज़ आंच पे उसे गर्म करें। गर्म करते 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 क्या, वो बिल्कुल लाल सुरख हो जाएगा। जैसे लाल सुरख हो जाए, आप क्या करें, 1 कप या 1.5 कप पानी के अंदर उस गरम जो नमक है, नमक के डलिए, उसे डुबो दे। डुबो कर फिर तुरंत ही निकाल ले। फिर वो जो पानी होगा, नमकीन पानी, गरम गरम नमकीन पानी, उसे मरीज को पिला दे। इससे सर्दी, खांसी, गले में खराश, सूजन, सब चीज़ में ज़बरदस्त आराम मिलेगा। कैसे भी खांसी हो रही हो, आपको 2-3 दिन के प्रयोग से ही आपको लाभ मिलेगा। ये गारंटी के नुस्खा बताया। आप सेंधा नमक किसी भी पंसारी के दुकान से आराम से मिल जाएगा। आप कहीं भी रहते हो, किसी भी देश में रहते हो, सेंधा नमक बड़ी आराम से मिल जाने वाला चीज़ है, उसे आप ज़रूर आजमाएं। और आप लोगों को अगर वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करने में कंजूसी ना करें। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करने के लिए मैं इसलिए कहता हूँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये संदेश पहुँचे और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को लाभ मिले। मेरा वीडियो बनाने का मकसद ही है सेवा भावना। सेवा भावना के लिए ही मैं वीडियो बनाता हूँ। तो आज बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले किसी नए वीडियो के साथ, नए नुस्खे के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।